मैं कतई नहीं विश्वास कर सकती कि मीशो ये भेजने वाला है। मैंने ये और ये लहंगा मंगवाया पर लहंगों में फ्रॉड, पर पैसे मैं दे चुकी। मैं ये खोलूंगी पहले, क्या है। वाओ, ठीक तो लग रहा है। लहंगे पे सिर्फ शीशे ही शीशे, ब्लाउज इसका अजीब नहीं है और चुन्नी बड़ी सुंदर आई। इस वाले से मुझे ज्यादा उम्मीद नहीं है क्योंकि सिर्फ 900 का है। इसका सिंपल सोबर सा बॉटम, ये चोली मेरे अंदर आएगी भी यार, इतना फटा हुआ भेजा है। लिंक के लिए ना आप मेरा कम्युनिटी पोस्ट चेक कर लेना या पिन कमेंट। मैं जा रही हूँ।